देखो बच्चों, यह है मारुति सुजुकी आल्टो। मारुति सुजुकी आल्टो की प्राइस लगभग 4 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है hyundai क्रेटा। hyundai क्रेटा की प्राइस लगभग 11 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है टाटा नेक्सन। टाटा नेक्सन की प्राइस लगभग 8 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है महिंद्रा स्कॉर्पियो। महिंद्रा स्कॉर्पियो की प्राइस लगभग 13 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है किया सेल्टोस। किया सेल्टोस की प्राइस लगभग 11 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है टोयोटा फॉर्च्यूनर। टोयोटा फॉर्च्यूनर की प्राइस लगभग 33 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है होंडा सिटी। होंडा सिटी की प्राइस लगभग 12 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है मारुति स्विफ्ट। मारुति स्विफ्ट की प्राइस लगभग 6 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है Hyundai i20। Hyundai i20 की प्राइस लगभग 7 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है टाटा पंच। टाटा पंच की प्राइस लगभग 6 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है महिंद्रा थार। महिंद्रा थार की प्राइस लगभग 11 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है रेनॉल्ट क्विड। रेनॉल्ट क्विड की प्राइस लगभग 4.5 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है निसान मैग्नाइट। निसान मैग्नाइट की प्राइस लगभग 6 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है स्कोडा स्लाविया। स्कोडा स्लाविया की प्राइस लगभग 11 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है वोल्क्सवैगन वर्टूस। वोक्सवैगन वर्टस की प्राइस लगभग 11 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है टोयोटा इनोवा क्रिस्टा। टोयोटा इनोवा क्रिस्टा की प्राइस लगभग 19 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है Hyundai वेन्यू। Hyundai वेन्यू की प्राइस लगभग 7.5 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है टाटा हैरियर। टाटा हैरियर की प्राइस लगभग 15 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है MG हेक्टर। MG हेक्टर की प्राइस लगभग 14 लाख से शुरू होती है। देखो बच्चों, यह है महिंद्रा XUV 700। महिंद्रा XUV 700 की प्राइस लगभग 14 लाख से शुरू होती है।